हाँ, तो लेकिन मैं एक बात और कहूंगा, लोग जो सुनने वाले हैं, मैं ये बिल्कुल आपको ये कह रहा हूँ 100% प्रमाणित बात कह रहा हूँ। मैं 2-3 ऐसी बातें बताऊंगा लोगों को अपने जीवन से जिस समस्या से वो जूझ रहे हैं, उस समस्या से वो तुरंत बाहर निकल आएंगे। मैं ऐसी 2-3 चीजें बताता हूँ। तो पहली चीज तो ये, आप कितने भी परेशान हो, दुखी हो, मन विचलित हो रहा हो, आप डरे हुए हो, घबराए हुए हो, किसी भी वजह से मन शांत नहीं हो रहा, तो आपको कुछ नहीं करना। आप जाइए एक पीपल के पेड़ को गले लगा लीजिए और अपने मन में सारी बातें जो आपको परेशान कर रही हैं वो बोल दीजिए, जोर से गले लगा लीजिए। आप देखिएगा आपकी ऊर्जा बदल जाएगी। अब क्यों बदल जाएगी, कैसे बदल जाएगी, क्या ऐसा विशेष है पीपल के पेड़ में? जी, श्री भगवान कहते हैं श्रीमद् भगवद गीता में, वृक्षों में पीपल मैं हूं। 24/7 जीवन देता है पीपल, और जीवन कौन देता है? स्वयं ईश्वर। तो आप जब पीपल को गले लगा रहे हैं, तो लोग कहते हैं ना पीपल में भूत नहीं, भूत है। भूत नहीं है, भूत वर्तमान भविष्य सब कुछ है। एक बार गले लगा के देखो पीपल को और देखो अपने अंदर बदलाव, निश्चित तौर पर